1000 कितने का? 34,000 ये वाला और एक करके देंगे। एक 1000 34,000 रुपए का, यानी कि 34 का एक ब्लॉक पड़ गया। 34 का एक तो ब्लॉक। इसका और साइज क्या है? कमरा ये सामने देख रहे हैं कमरा। नहीं, इसका साइज क्या है इस ब्लॉक का? ये ये इस साइड से कितना है ये? इस साइड से हाँ ये जी, 6 इंच है। ये 6 इंच है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक, ना ठीक है। 8 इंच ऊंचा 8 इंच। हाइट इसकी 8 इंच है, हाँ। और ये लंबा कितना है? फुट। 1 फीट है। फिट सही है। 6 इंच यानी कि चौड़ाई। तो ये एक कमरे पे कितना लग जाएगा? कमरा 18 24 का कमरा होता है 800 ब्लॉक। यानी कि 18-24 का कमरा हो तो 800 ब्लॉक लगेगा। 800 850। और उसका कितना होगा, यानी कि हाइट कितनी कमरे की रख दे? 10 फीट 11 फीट? ये सामने ये तो तकरीबन 10 फीट है। कमरा आपके सामने 750 ब्लॉक लगा। सही है। तो ये बनाते भी आप यहाँ पर ही हैं? सही है। अच्छा, एक चीज़ बताएं, इस ब्लॉक में और कौन सा साइज चलता है ज़्यादा? अगर देखें ना, छोटी दीवार है, वो 4 इंच वो 4 इंची वाला, वो ऑर्डर पे बना देते हैं आप? सही है। उसका रेट क्या है? उसका सही है। तो अगर हम अपना मटेरियल, यानी कि इसमें इसको और अच्छा करवाना चाहें तो? और अच्छे से मुराद ये है कि अगर इसके अंदर हम सीमेंट कंक्रीट बढ़वाना चाहें तो? कंक्रीट बढ़ने की ना रहे, सिर्फ बढ़ेगा तो सीमेंट बढ़ेगा तो सीमेंट आप, अगर हम 40 ब्लॉक बना रहे हैं आप 40 बनवाएंगे ज्यादा करेंगे। सही है। तो इजाफी सीमेंट होगा वो आपको। तो इजाफी कितना लगेगा अंदाजन, अगर मिसाल के तौर पे हम इसको अच्छी क्वालिटी में आपसे बनवाना चाहें तो? 1000 ब्लॉक लग जाएंगे 20 इजाफी पेमेंट के। 1000 ब्लॉक में 20 बोरी? वो आपकी मर्जी, हमारी मर्जी है, ठीक है। सही है। ये मजबूत होता है? वकास इधर आए।